जी, क्या नाम है आपका? अमित कुमार। अमित कुमार। ये हमारे पास ट्रीटमेंट लेने के लिए आए थे, तो इनको दर्द घुटने के नीचे एक साइड का नर्व में प्रॉब्लम पेन था, तो कुछ ही टाइम से था, तो इसने कहा कि एक ही सिटिंग में ही इनको रिलीफ हो जाएगा बहुत। तो आपको जब हमने सिटिंग दी है या थेरेपी दी है, आपको कैसा लग रहा है? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हाँ। जो आप हमारी वीडियो में देखते हो, जो कट की आवाज आती है, वो रियल में और वीडियो में रियल है, वो रियल है? रियल है वो। कहाँ से? पूरी बॉडी में से आती है? हाँ वो रियल है। रियल है। हाँ। तो आपने जो एक लोग बाग देखते हैं कि बहुत से लोग कहते हैं कि ऐसी आवाज नहीं आती है, फेक होती है, तो ऐसा नहीं, आप बताइए क्या कहना चाहेंगे? रियल है एकदम।